दोस्तों, जब हम नया फोन लेकर आते हैं तो उस वक्त हमारे फोन के स्पीकर से बिल्कुल मक्खन के जैसा आवाज निकलता है। लेकिन जैसे जैसे हमारा फोन पुराना होते जाता है वैसे वैसे हमारे फोन का स्पीकर का जो साउंड है वो दब जाता है। तो आखिर दोस्तों हम इसे कैसे सही कर सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर पसीना, डस्ट, ये सब कुछ चला गया है, जिसके बाद इसे खोलने के बाद ही ये साफ होगा। लेकिन आज के इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिसके बाद आपको अपने फोन को खोलने की जरूरत नहीं है। आपके फोन के स्पीकर का जो डस्ट है, पसीना है, पानी है, जो भी है वो सब बाहर निकल जाएगा और साथ ही साथ आपके जो फोन का साउंड है वो 500 गुना तक तेज हो जाएगा। जी हाँ, 500 गुना तेज हो जाएगा। जितना पहले नया नया फोन में साउंड आता था ना, उससे भी ज्यादा आपका फोन साउंड करने लगेगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखो बिना स्किप किए हुए। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट सेक्शन में नाइस, ऑसम या फिर अपना नाम भी आप लिख सकते हो। तो चलिए मैं आपको बता देता हूं कि किस तरीके से आप अपने फोन के स्पीकर का साउंड बढ़ा सकते हो। तो उसके लिए आपको क्या करना है दोस्तों, एक सीक्रेट एप्लीकेशन को अपने फोन में इंस्टॉल करना है, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। वहां से आसानी से अपने फोन में इसे इंस्टॉल कर सकते हो। और जैसे आप अपने फोन में इसे इंस्टॉल कर ओपन करोगे तो आपको यहां पर एक बटन दिखेगा, क्लीन स्पीकर। ठीक है, अब जैसे इस क्लीन स्पीकर पर आप क्लिक करोगे आपके फोन के स्पीकर से अलग अलग टाइप के फ्रीक्वेंसी निकलेगा, जिसके बाद जो भी आपके स्पीकर में चला गया है वो सब बाहर निकल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने फोन का जो वॉल्यूम है उसे आपको फुल कर देना है। वॉल्यूम फुल करने के बाद यहां पर क्लीन स्पीकर पर आपको क्लिक कर देना है और आपके फोन के स्पीकर से अलग अलग फ्रीक्वेंसी निकलना शुरू हो जाएगा। लेकिन एक बात का यहां पर आपको ध्यान देना होगा कि जिस तरफ आपका स्पीकर है, आपके फोन के जिस साइड में स्पीकर है उस तरफ से आपका फोन रखना होगा। अब जैसे कि मेरे फोन के नीचे साइड में स्पीकर है तो मैं अपने फोन को इस तरह से खड़ा कर रखूंगा, तभी तो जो डस्ट है वो निकलेगा। ठीक है, अगर आपके फोन के स्पीकर पीछे है, ठीक है, तो आपको कुछ इस तरह से रखना है, साइड में है तो इस तरह रखना है, ताकि जो भी चला गया है आपके फोन में वो आसानी से निकल जाए। अब जैसे कि यहां पर आप लोग देख सकते हो कि ये क्लीनिंग कर रहा है और ये मतलब कि अलग अलग टाइप का फ्रीक्वेंसी निकलता है। ठीक है, अब यहां पर जब ये पूरा हो जाएगा तो मैं आपको आगे दिखाऊंगा कि क्या करना है। तो जैसे दोस्तों ये कंप्लीट हो जाएगा, यहां पर आपको 3 ऑप्शन मिलेगा, रीस्टार्ट, यस और टेस्ट साउंड। यहां से आप टेस्ट साउंड कर आप देख सकते हो कि आपके फोन का जो स्पीकर है उससे साउंड अच्छा आ रहा है या फिर नहीं। अगर नहीं आ रहा है तो आपको रीस्टार्ट पर करना है। ठीक है, अगर आ रहा है, अच्छा साउंड आने लगा है पहले से, तो यहां पर आपको यस पे करना है क्लिक। ठीक है, अब जैसे कि मैं आपको बता दूं कि आपको 2 से 3 बार आपको इसे कर लेना है अपने फोन में। और जब इसे आप कर लोगे तो बस आपको क्या करना है, आपको एक एप्लीकेशन अपने फोन में और इंस्टॉल करना होगा, जो कि आपके फोन के स्पीकर का जो साउंड है वो 500 गुना तक तेज कर देगा दोस्तों। ठीक है, तो उसके लिए यहां पर आपको इस एप्लीकेशन को अपने फोन में इंस्टॉल करना है और जैसे आप अपने फोन में इसे ओपन करोगे तो यहां पर आपको इस सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक कर देना है। अब यहां पर सेटिंग्स पर आपको आ जाना है। सेटिंग्स में आने के बाद दोस्तों यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, मैक्सिमम अलाउड बूस्ट। आपको मैक्सिमम अलाउड बूस्ट पर क्लिक कर देना है और यहां पर आपको इसे 80% कर देना है। ये मैंने यहां पर 80% पर सेट कर दिया। अब सिंपल क्या करेंगे, यहां पर सिंपल बैक करेंगे और आपको यहां पर 2 लेवल मिलता है, एक वॉल्यूम लेवल, एक बूस्ट लेवल। ठीक है, तो आपको यहां पर क्या करना है दोस्तों, वॉल्यूम लेवल को आप जितना मन उतना रख सकते हो। 50% रखना चाहो 50% रख सकते हो या फिर 100% भी रखोगे तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहां पर जो बूस्ट है दोस्तों, इस पर आपको ध्यान देना होगा, नहीं तो अगर आप इसे फुल कर दोगे ना तो आपका जो स्पीकर है ना वो फटकर बाहर आ जाएगा। समझ रहे हो, फट जाएगा आपका स्पीकर। जो भी थोड़ा बहुत अच्छा साउंड आता था वो भी सब कुछ जो है वो चौपट हो जाएगा। तो आपको यहां पर क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फोन में कोई सा भी गाना बजा लेना है। ठीक है, कोई सा भी सॉन्ग प्ले कर लो और सॉन्ग प्ले करने के बाद आपको इसे 20% पर कर देखना है।
20% पर अगर सही साउंड आने लगा है तो इतना पे छोड़ देना है। अगर आपका साउंड 20% पर नहीं आ रहा है तो आप 30 कर कर देखो। 30 पर अगर सही नहीं आ रहा है तो 40 कर लेना। 40 पर अगर सही नहीं आ रहा तो 50 कर लेना। ठीक है, तो 50 से यहां पर 60 तक आप कर सकते हो, इससे ज्यादा नहीं। अगर इससे आप ज्यादा कर लोगे, 60 से ज्यादा कर लोगे, तो मतलब कि जाहिर सी बात है कि आपका फोन का जो स्पीकर है वो फटेगा ही फटेगा। ठीक है, वो फटकर ही मानेगा, क्योंकि इससे आपको ज्यादा नहीं करना है। आपको क्या करना है, मतलब कि आपको साउंड प्ले कर लेना है, कोई सा भी सॉन्ग प्ले कर लेना है और यहां पर आपको चेक करते रहना है। अगर 40% पर अच्छा साउंड आने लगा है तो 40% से 1% भी आपको ज्यादा नहीं करना होगा। और उसके बाद दोस्तों आपके फोन में कोई भी चीज देखो, अपने फोन में मूवी देखो, सॉन्ग प्ले करो, कुछ भी आपको करना है, आपका फोन का जो साउंड है बिल्कुल बूम बूम नया के जैसा निकलेगा। नया सभी बेहतरीन आपके फोन के साउंड जो वो निकलना शुरू हो जाएगा। तो एक बार आप जरूर ट्राई करना, बहुत ही कमाल का है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये ट्रिक काफी अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ।